हेलो बच्चों, और आज हम सीखेंगे 20 पक्षियों के नाम हिंदी एंड इंग्लिश में। अगर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वेलकम स्टडी क्लासेस। आओ शुरू करें। पैरट। पैरट मीन्स तोता। क्या है बच्चों? तोता। आओ देखें ये कैसा हो। कुकू। कुकू मीन्स कोयल। क्या है बच्चों? कोयल। बोलो मेरे साथ, कोयल। और ये कैसी होती है? आओ देखो। डक। डक मीन्स बतख। बोलो मेरे साथ, बतख। पीजन। पीजन मीन्स कबूतर। बोलो मेरे साथ बच्चों, कबूतर। और एक कैसा होता है? आओ देखें। क्रो। क्रो मीन्स कौवा। और ये कैसा होता है? कौवा। बोलो मेरे साथ, कौवा। आउल। आउल मीन्स उल्लू। क्या है बच्चों? उल्लू। बोलो मेरे साथ, उल्लू। और ये कैसा होता है? आओ देखो। स्पैरो मीन्स गौरैया। बोलो मेरे साथ, गौरैया। आओ देखो कैसी होती है ये। ईगल। ईगल मीन्स चील। बोलो मेरे साथ, चील। आओ देखो कैसी होती है ये बच्चों। पिकॉक। पिकॉक मीन्स मोर। क्या है बच्चों? मोर। बोलो मेरे साथ, मोर। आओ देखो कैसा होता है ये मोर। क्रेन। क्रेन मीन्स सारस। बोलो मेरे साथ, सारस। क्या है बच्चों? सारस। और ये कैसा होता है? आओ देखें। मैना। मैना मीन्स मैना। बोलो मेरे साथ, मैना। श्वान। श्वान मीन्स हंस। बोलो मेरे साथ, हंस। और ये कैसा होता है बच्चों? वल्चर। वल्चर मीन्स गिद्ध। बोलो मेरे साथ, गिद्ध। गिद्ध मीन्स गिद्ध बच्चों। किंगफिशर। किंगफिशर मीन्स रामचिड़ैया। बोलो मेरे साथ, रामचिड़ैया। और ये कैसी होती है देखने में? आओ बच्चों देखो। रामचिड़ैया। हैन। हैन मीन्स मुर्गी। बोलो मेरे साथ बच्चों, मुर्गी। ये क्या है?
मुर्गी। आओ देखो कैसी। बैट, बैट में चमगादड़। बोलो मेरे साथ, चमगादड़ बच्चों। और ये कैसी होती है, आओ देखें। पार्ट्रिज, पार्ट्रिज मीन्स तीतर। आओ बोलो बच्चों मेरे साथ, तीतर। ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग। बोलो मेरे साथ, शुतुरमुर्ग। और ये कैसा होता है बच्चों, आओ देखो। कॉक, कॉक मीन्स मुर्गा। बोलो मेरे साथ, मुर्गा। और ये कैसे करता है, कैसी लगी बच्चों मेरी वीडियो? अभी आगे पूरी देखना ना भूलें। कोयल, कोयल मीन्स बटेर। क्या है बच्चों, बटेर। आओ देखें कैसा है ये बच्चों। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट में ज़रूर बताएं।